नमस्कार। आप सबका स्वागत है देसी टिप्स हिंदी में। इस वीडियो में मैं आपको यहाँ बताऊँगा कि अगर आपको पुराने से पुरानी खांसी है, सर्दी है, यानी कि अगर 7 से 8 महीने का जो बच्चा होता है उनसे लेके बूढ़ों तक, चाहे कितने भी उम्र हो, 70-80 साल, 7 महीने से लेकर 80 साल 90 साल के जो बुज़ुर्ग होते हैं, बच्चे होते हैं, सभी को ये जो देसी उपचार है, ये तरीका है, इनसे पुराने से पुरानी खांसी मिट जाएगी। जिसको खांसी हुई होती है उसको ही पता होता है, रात को आप ठीक से सो नहीं पाते, बार बार आपको खांसी की जो प्रॉब्लम से अगर आप इस तरीके का एक बार यूज़ करेंगे तो आपको आसानी से छुटकारा मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, मगर इस वीडियो को आप शेयर करना ना भूलें और अभी के अभी दोस्तों इस वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर करें। लाइक किए बिना आप मत जाइए। यहाँ आपको सबसे पहले तो कुछ लौंग और कुछ जो काली मिर्च है, यहाँ आपको इसकी ज़रूरत होगी। तो आप लगभग ये जो काली मिर्च है वो 5 दाने ले लीजिए और लौंग के आप 3 से 4 दाने यहाँ पे आप ले लीजिए। आपने इतना कर लिया, उसके बाद आपको यहाँ ज़रूरत पड़ेगी अदरक की। ये जो सभी चीज़ें हैं आपको आपके किचन में आसानी से मिल जाएगी। तो कुछ टुकड़ा अदरक का आप इस तरह से काट लीजिए और फिर अदरक के जो छिलके हैं ना, ये आप अच्छी तरह से इसको निकल दीजिए। आपको अदरक में से जो छिलके वो निकल देने हैं और इसके लगभग छोटे छोटे 4 से 5 टुकड़े आप यहाँ इस तरह से आप यहाँ पे कर लीजिए। तो आपने इतना कर लिया दोस्तों। उसके बाद आपको ये जो काली मिर्च है और ये जो लौंग के जो टुकड़े हैं इसको आपको गैस पर गर्म करना है। तो आइए जानते हैं किस प्रकार से आपको इसको गर्म करना है। तो सबसे पहले तो आपको इस तरह के 4 से 5 दाने और ये जो लौंग है वो आप गैस पे इस तरह से तवे पे रख के आप इसको गर्म कर लीजिए। आपको अपनी जो गैस की आंच है वो फुल रखनी है और इसको लगभग इतनी देर तक गर्म करना है कि जब आपको लगे कि हाँ काली मिर्च और लौंग की जो स्मेल होती है वो आपको आने लगी है, तो आप अपना गैस ऑफ कर दीजिए और इसको निकाल दीजिए। उसके बाद आपने जो यहाँ ये अदरक के जो टुकड़े करे थे उसको आपको गैस पर इसको भी गर्म करना है, मगर इसको आपको बिल्कुल मीडियम आंच पर गर्म करना है। यहाँ पे आपको इसको अच्छी तरह से मिक्स करते रहना है और जब आपको ये लगे कि इसमें भी अदरक की जो स्मेल है वो आने लगी है आपको, तो गैस को ऑफ कर दीजिए। और इसके बाद दोस्तों आपको ये जो अदरक है इसको अच्छी तरह से क्रश कर लेना है ताकि हम इसका जो जूस है, इसका रस है वो इस्तेमाल में ले सके। तो हमने यहाँ इसको अच्छी तरह से क्रश कर लिया है। अब बारी आती है लौंग और जो काली मिर्च के जो दाने हैं इसको भी आपको अच्छी तरह से क्रश करके इसका एक पाउडर यहाँ पे तैयार कर लेना है। तो हमने इन दोनों को अच्छी तरह से क्रश करके इसका पाउडर यहाँ पे तैयार कर लिया है। तो अब दोस्तों आप देख सकते हैं ये दोनों चीज़ हमारी बन के तैयार हो गई है। अब आपको इसका यूज़ कब करना है, छोटे बच्चों को आप कितनी मात्रा में इसका यूज़ करा सकते हैं वो भी आप ज़रा देख लीजिए। तो सबसे पहले तो आपको क्या करना है, ये जो अदरक है इसका आपको यहाँ पे जूस निकालना होगा। तो आप आसानी से इस तरह से अदरक को हाथ में लेके आप इस तरह से प्रेस करेंगे तो इसका ये जो रस है वो आसानी से आपको यहाँ पे मिल जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद आप अगर आपके घर में कोई छोटा बच्चा है, उसको खांसी हो गई है, 7 महीने का जो बच्चा है उसको ही आप ये दे दीजिए। 7 महीने से इसकी उम्र अगर कम है, 6 महीने, तो आप इसका यूज़ ना करें तो आपके लिए बेहतर होगा। तो अगर आपका बच्चा 7 महीने का हो गई है तो आपको लगभग यहाँ पे ये 1 चुटकी ये जो आपने यहाँ पाउडर ये जो तैयार किया था वो यहाँ पे ले लेना है आपको। इसके बाद इसमें से आपको हल्का सा लगभग ये जो शहद है ना, आपको लगभग 3 से 4 बूंदे जो शहद की है वो इस तरह से इसमें ऐड कर देनी है। तो ये हो गई छोटे बच्चे की क्वांटिटी, इतनी मात्रा में आपको इसका यूज़ करना है। अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। अब इतना आप अपने छोटे बच्चे को चटा सकते हैं, यानी कि आपको उसके दे के उसके ऊपर आप पानी भी यहाँ इसका यूज़ कर सकते हैं। ये जो अदरक है, अदरक का रस आपको छोटे बच्चे को नहीं देना। अगर 2 से 3 साल का आपका बच्चा है, 2 साल के ऊपर का, तो आप इसमें लगभग 1 से 2 बूंद अदरक का जो रस है वो इसमें ऐड कर दीजिए।
सेम इसी मात्रा में अगर आपकी उम्र बहुत बड़ी है, किसी भी अगर 5 साल के ऊपर आप किसी भी बच्चे या किसी भी को देना चाहते हैं तो आपको लगभग ये आधा चम्मच जितनी मात्रा में यहाँ पे ये ले लेना है। और ऊपर से लगभग से आपको 4 से 5 बूंदे ये जो अदरक का जो रस है वो आप इसमें ऐड कर दीजिए। फिर आप इसमें थोड़ा शहद डाल दीजिए और इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इतना आपने कर लिया। अब आप इसको ले लीजिए और ऊपर से लगभग से आधा ग्लास गर्म पानी आप ले सकते हैं। अगर आप चाहे तो ठंडा पानी भी इसके ऊपर ले सकते हैं, मगर इस बात का ख्याल रखें कि इसको लेने के बाद हो सकता है आपके शरीर में थोड़ा पसीना वगैरह आए, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ एक ही बार के इस्तेमाल से आपकी जो खांसी है, सर्दी हो, आसानी से मिट जाएगी। तो दोस्तों मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं आज का हमारा नुस्खा आपको कैसा लगा। मिलता हूँ नए नुस्खे में। नमस्कार।